A very good morning, my dear students. How are you? Take care of yourself. I just hope you all are happy and healthy, and keep studying. Take interest in your new subject psychology and keep studying. Basically, we are continuing chapter 4, the human development, in which we had understand the concept of and so many related terms, for example, the growth, maturation, and the evolution, and we had also covered the factors influencing the development, that is that mean the nature and the nurture, the genetic or the hereditary factor, and the environmental and the cultural factors. Okay, and we also done two major approaches, the two major models which explain the influences of the cultural context or the environmental factors, that are the Bronfenbrenner's contextual view of development and the Durganand Sinha's ecological model. Okay, so these two perspectives, these two model we had done in a detail, and we also just started that overview of developmental stages. And we covered the first stage, which is known as prenatal stage. What are the prenatal stage and how the mother health is at last the influence the newborn baby, how the mother health and psychological health and the mental health is influence a newborn, impact on the newborn. This is the prenatal stage. And in this video, our first topic is the infancy, which is our next developmental stage. And it start from the 0 to 3 year or 0 to 2 year age of the different psychologists views are different. Okay, so basically you understand the concept of brain and the structure of structure part and the function part. So you understand the human brain is how much complicated system and how it play a role for in our behaviors. So basically in a period of prenatal, okay, prenatal period mein hamara almost brain जो है वो developed हो जाता है. When we are born, the all neurons, all the cells are presented in our brain, but the connections are still developing. ठीक है, so in the period of infancy, the child is rapidly develop their human brain networking, the connections among neurons. ठीक है, so this is rapid development in infancy. Let's look at the infancy period. There are so many kind of development, for example the motor development, the sensory development, cognitive development, and the socio emotional development as well as. So first of all the infancy. So the brain develop at an amazing rate before and after birth. You have already read in chapter 3 about the part of the brain and the important role play by the cerebrum in human functioning. So basically the cerebrum is developed in a developing in a period of infancy. So the newborn is not as helpless as you might think. The activity needed to sustain life functions are present in the newborns. It breathes, sucks, swallows, and discharges the bodily waste. So newborn in their first week of life are able to indicate what direction a sound is coming from, and can distinguish their mother's voice and from the voice of other women, and can imitate simple gestures like tongue protrusion and mouth opening. ठीक है, so newborn basically हम जितना सोचते हैं उतना helpless और उतना उतना मतलब पैसिव नहीं होते हैं. दे आर एक्टिव एंड दे हैव सो मेनी स्किल्स लाइक मोटर स्किल्स एंड द सेंसरी स्किल्स. दे आर एबल टू डिस्क्रिमिनेट बिटवीन देयर मदर साउंड एंड द अदर वुमेन साउंड इवन इन ओनली फर्स्ट वीक ऑफ देयर बर्थ. ओके, सो दे हैव सो मेनी स्किल्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल द मोटर डेवलपमेंट और द मोटर स्किल्स इन न्यूबॉर्न इन द इन्फेंट्स. सो द न्यूबॉर्न मूवमेंट्स आर गवर्न बाय रिफ्लेक्सेस. As you know the understand of the you understand the concept of spinal cord and the reflex actions. So reflexes are present in the newborns, which are automatic built-in responses to stimuli, and they are genetically carried survival mechanism. Reflexes are basically a genetically carried survival mechanism. This is important for survival.
and this is also a protection mechanism basically, and are the building blocks for subsequent motor development. Or these reflex actions are basically a base of the motor development. This is a ground of the motor development. So before the newborn have had the opportunity to learn reflexes act as an adaptive mechanism, some reflexes present in the newborn, like coughing, blinking, and yawning persists throughout their lives, and other disappear as the brain functions mature and voluntary control over behavior start developing. Some reflex actions are already present in newborns and some are developed in the period of infancy. Okay, some are inborn, some are inherited by the parents, and some are developing in the period of infancy. Okay, so for example, the present a newborn reflexes are the coughing and the blinking. These two reflexes are already present in a newborn. There is a box 4.1 which explain the different kind of reflexes in the newborn, which kind of reflexes is present in a newborn. Let's see the box in a context of the motor development. So according to your textbook, there are few reflexes which are already present in your in the newborn. So first reflex is a rooting. Rooting, that's mean a reflex when the newborn is able to turn their heads, and when you touch her or his cheek, that they suddenly move their head for sucking. Okay, उसका mouth जो है वो mouth के direction में अपने cheek को अपने cheek के अगर यहाँ touch करो तो वो suddenly अपना head turn करके और mouth present कराता है for feeding. Okay, when the second reflex is a moro, if there is a loud noise, the baby will throw her or his arm outward while arching her or his back, and then bring the arms together as is grasping something. ठीक है, whenever the newborn is मतलब वो जब भी ऐसा कुछ loudly noise listen करता है, so वो अपने हाथ पैर बहुत ही rapidly move करता है for fear, मतलब वो show करता है उसका fear उस noise से, उस auditory sensation से, and after that जब उसे कोई अपनी गोद में अपने lap पे लेता है, तो वो suddenly उसे grabs करता है quickly और बहुत ही tightly. So this is the moro, this is also a reflex for safety purpose. Now next is grasp. Grasp, when a finger or some other object is pressed against the baby's palm, the baby's fingers close around. ठीक है, आप ऐसे ऐसे अगर उसकी fingers पे touch करोगे, ऐसे करोगे, तो वो उसे grasp कर लेगा. This grasping is known as grasp. ठीक है, this is also a reflex. Then the Babinski, when the bottom of the baby's foot is shrugged, the toe fan out and then curl. ठीक है, जब आप baby के जो फीट हैं उस पर आप ऐसे ऐसे कुछ टच करते हो, तो वो इस डायरेक्शन में उसके लैक फोल्ड हो जाते हैं. दिस इज नोन एज बेबिंस्की, एंड वो बैक करता है अपने पाम को भी और अपने फूट को भी. सो दिस इज नोन एज द बेबिंस्की रिफ्लेक्सेस. ठीक है, एंड डेवलपमेंटल कोर्स कैसे कैसे ये ग्रेजुअली डेवलप होते हैं. तो फर्स्ट वन इज डिसअपियर बिटवीन 3 and 6 months. 3 से 6 months में वो हेड अराउंड करना, हेड मूव करना दोनों साइड में, बोथ साइड में, एंड द फॉर माउथ ओके वो स्टार्ट हो जाता है. देन द सेकेंड मोरो रिफ्लेक्स इज स्टार्टेड एट द डिस्पेयर इन अ 6 to 7 months. ठीक है, ऑल दो रिएक्शंस टू लाउड नॉइज इज परमानेंट. ठीक है, एंड नेक्स्ट इज डिसअपियर इन अ 3 to 4 months एंड रिप्लेस बाय वॉलेंट्री ग्रेस्पिंग. वॉलेंट्री ग्रेस्पिंग से ये फिर रिप्लेस हो जाती है बाद में. देन दैट नेक्स्ट इज बेबिंस्की इज डिसअपियर इन अ 8 to 12 months. ठीक है, जब आप उसके फीट पे कुछ भी टच करते हो, तो दे बैक देयर पुल बैक देयर लेग. दिस इज द बेबिंस्की. दिस इज ऑल रिफ्लेक्सेस विच इज प्रेजेंटेड इन अ न्यूबॉर्न और द डेवलप ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ इन्फेंसी. लेट्स मूव ऑन टू द टॉपिक. So in motor development, there are also few points like the as the brain is developing, physical development is also in progress, and as the infant grows, the muscles and the nervous systems are matured, and which leads to the development of finer skills, and basic physical skills include grasping and reaching for object, sitting, crawling and walking and running. They sequence of physical
डेवलपमेंट इन यूनिवर्सल विथ माइनर एक्सेप्शंस. ठीक है, माइनर एक्सेप्शंस के साथ ये सारे एक सीक्वेंस में पाए जाते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल सिटिंग, देन द क्रॉलिंग, देन द वॉकिंग एंड द रनिंग. ठीक है, ये एक सीक्वेंस में यूनिवर्सल लेवल पे एक ही फॉर्म में पाए जाते हैं. दिस इज द मोटर डेवलपमेंट और यू कैन से द फिजिकल डेवलपमेंट ऑफ द न्यू बॉर्न. नाउ मूव टू द सेंसरी डेवलपमेंट. ठीक है, दिस इज ऑल अबाउट द मोटर डेवलपमेंट, हाउ द मसल्स एंड द बॉडी, द ब्रेन स्ट्रक्चर रिफ्लेक्सेस, द नर्वस सिस्टम इज डेवलप्ड इन अ न्यू बॉर्न इन अ इन्फेंसी. बट आफ्टर दैट द सेंसरी एबिलिटी इज द सेंसरी डेवलपमेंट. सो यू नो बाय नाउ दैट न्यू बॉर्न्स आर नॉट एज इनकैपेबल एज दे लुक. ठीक है, वो उतने इनकैपेबल नहीं होते हैं जितना आप इमेजिन करते हो, आपको लगता है. दे आर कैपेबल, दे हैव सो मैनी स्किल्स, दे हैव सो मैनी एबिलिटीज. ओके, सो दे कैन रिकोगनाइज देयर मदर्स वॉइस जस्ट अ फ्यू आवर्स आफ्टर बर्थ एंड हैव अदर सेंसरी कैपेबिलिटीज. हाउ वेल कैन इन्फेंट सी? Newborn prefers to look at some stimuli rather than others such as faces. ठीक है, कुछ stimulus ऐसे हैं जिसपे उनका focus और attention ज़्यादा long time तक रहता है, वो ज़्यादा अच्छे से recognize कर पाते हैं कुछ चीज़ों को in comparison to other objects. Okay, for example, the faces किसी भी individual का हो, human faces को वो जल्दी recognize करते हैं, जल्दी जो है कि जो उनका concentration है, attention है, वो human faces पे लंबे टाइम तक रहता है, सस्टेंड रहता है बेसिकली. सो न्यू बॉर्न प्रिफर टू लुक एट सम स्टिमुलस रादर देन अदर सच एज फेसेस एंड ऑल्दो दीज प्रेफरेंसेस चेंजेस ओवर द फर्स्ट फ्यू मंथ्स ऑफ लाइफ, द न्यू बॉर्न्स विजन इज एस्टिमेटेड टू बी लोअर देन द अडल्ट विजन. अडल्ट विजन से बेसिकली लोअर रहता है, 20/20 विजन हमारे अडल्ट्स का होता है. बट द newborn is by 6 months it improved. ठीक है, 6 months के पहले उनका vision जो रहता है इससे low रहता है, 20/20 नहीं रहता है. but after the 6 months, जब newborn infants जो होता है वो 6 months का हो जाता है, तब ये ज़्यादा develop होता है और 20/20 हो जाता है. so by 6 months it improved and by above the first year vision is almost the same as that of an adult. that's mean 20/20. so can a newborn see color? no. A newborn is cannot discriminate between colors. Basically, they understand only a black and white, two colors. But a month later, they can able to discriminate between the colors. And the current consciousness is that they might be able to distinguish between red and white color. But in general, they are color deficient and full color vision developed by 3 months of age. ठीक है, जो न्यू बॉर्न जस्ट बॉर्न हो रहता है उसकी जो कलर डिस्क्रिमिनेशन की कैपेबिलिटी जो है वो उसका बहुत लेस रहता है. वो सिर्फ फ्यू कलर्स, ओनली ब्लैक एंड व्हाइट और यू कैन से रेड डिस्क्रिमिनेट कर पाता है, उसे मतलब रिकॉग्नाइज कर पाता है. बट एट द एज ऑफ 3 months ही और शी कैन बी एबल टू डिस्क्रिमिनेट और द रिकॉग्नाइज द ऑल टाइप ऑफ कलर्स. They don't know the colors, but they recognize the colors. They differentiate colors. And what is the nature of hearing? When we are talking about the hearing, this is all about the vision, the visual sensation. Then look at the auditory sensation. So, what is the nature of hearing in newborn? Infants can hear immediately after birth. ठीक है, auditory sensation उनकी at the birth, by birth present रहती है. They can listen a person's voice immediate after birth. ठीक है, even before birth. You can see the concept of the Bhagavad Gita. So there are hearing is available in Abhimanyu. That's why he is able to listen the tricks of the Chakravyu. ठीक है, how to enter in a Chakravyu? They listen in his mother womb. Okay. So see, hearing is available at the prenatal period also. So infants can hear immediately after birth, and as the infants develop, proficiency at localizing sound improve. ठीक है, gradually when the newborn is developed, जैसे जैसे वो grow करता है, उसकी locality जो होती है sounds की, उसमें उसकी capacity increase होती है. For example, वो discriminate कर पाता है कि sound left से आ रहा है या right से आ रहा है, sound nearest किसी जगह से आ रहा है या far किसी far away से आ रहा है. so this ये capacity gradually 3 to 6 months में develop होती है newborns में. this is about the auditory sensation and newborn responds to touch and they can even feel pain. ठीक है, pain, pressure,
ये भी फील करते हैं न्यू बॉर्न्स. टैक्चुअल सेंसेशन भी डेवलप्ड होता है न्यू बॉर्न में. एंड बोथ स्मेल एंड टेस्ट कैपेसिटीज़ आर ऑल्सो प्रेजेंट इन द न्यू बॉर्न. ठीक है, स्मेल्स भी वो परसीव कर सकते हैं एंड द टेस्ट भी वो डिस्क्रिमिनेट कर पाते हैं बिटरी एंड द स्वीटी टेस्ट में. ओके, सो दिस इज़ ऑल अबाउट द सेंसरी एबिलिटीज, द सेंसरी डेवलपमेंट. ठीक है, and a theory is related to the sensory development and the cognitive development which is known as the Jean Piaget's theory. वो अलग section में अलग से theory करेंगे. and a very interesting video I have which I share with you. Now move to the cognitive development. This is all about the sensory abilities or the sensory development. So if in newborn there are visual capacity, the auditory capacity, tactual and olfactory and the touch sensation is also here. ठीक है, so let's look at the cognitive development in newborns. So does a 3-year-old child understand things the same way as would an 8-year-old? Definitely not. ठीक है, जिस तरह से newborns communication is present, language is started developing, but still the 3-year boys or a girl and a 8-year boys a girl and a 18-year adolescents, the understanding of things, the capacity of thinking is definitely different from the ages to different ages. Okay, so Jean Piaget stressed that the children's actively construct their understanding of the world. Information does not simply enter their mind from the environment. As children grow, additional information is acquired and they adapt their thinking to include new ideas. Okay, that means the person, the child, is not passively only receive the information, they at the same time construct their information, their world. ठीक है, द चाइल्ड इज कंस्ट्रक्ट देयर ओन वर्ल्ड. ठीक है, वो सिर्फ इंटरैक्ट करके जो इन्फॉर्मेशन आ रही है उसे सिर्फ ऐड ऑन नहीं कर रहा है बल्कि वो उस इन्फॉर्मेशन को इंक्रीज कर रहा है, उसकी पर्सनलाइज मीनिंग गेन कर रहा है, उसका एक्सपीरियंस अलग हो रहा है. दिस इज द होल कॉन्सेप्ट ऑफ जीन पियाजे. एंड आफ्टर द इन्फेंसी वी अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ जीन पियाजे एंड द होल थ्योरी ऑफ जीन पियाजे. ओके, so according to Jean Piaget states that the children actively construct their understanding of the world and information does not simply enter their mind from the environment. As children grow, additional information is acquired and they adapt their thinking to include new ideas. As this improve their understanding of the world. So Piaget believe that a child's mind passes through a series of stages of thought from infancy to adolescence. That is a basic theory of cognitive development of the Jean Piaget. जहाँ पे उनके according different stages पे के through minds का जो concept है, जिस तरह से वो सोचता है, जिस तरह से उसकी thinking है, वो gradually develop होती है from to childhood to adolescence. This is the whole cognitive theory of Jean Piaget. So each stage is characterized by a distinct way of thinking. ठीक है, जो thinking का तरीका होता है, जो main features होते हैं, वो different stages में different होते हैं. And thinking is distinct way of thinking and is age related. It is important to remember that it is the different way of thinking which make one stage more advanced than the other and not the amount of information. ठीक है, हम उतनी ही information gain करते हैं environment से जितना एक adult करता है. एक childhood भी उतनी ही information gain करता है, but the way he think, the way he or she can think, it is the different in a different stages. ठीक है, information का amount नहीं change होता, उसकी knowledge जो है वो increase at the same form नहीं होते. उसको knowledge grasping की जो techniques है, जो thinking pattern वो use करता है, वो different stages में different होता है. This is the whole concept of Piaget. Okay, so this also shows why you at your age think differently from an 8-year-old. The child during infancy, that is the first 2 years of life, experiencing the world through senses and interaction with objects, through looking, hearing, touching, mouthing and grasping. Okay, the first stage of the Jean Piaget's theory, that is the sensory motor stage. Why this is known as sensory motor stage? Because the child is knowing their world by using
देयर सेंस ऑर्गन्स एंड द मोटर इम्पल्सेज और द मोटर एक्टिविटीज. ठीक है, वो वर्ल्ड में क्या है, वर्ल्ड किस तरह का है उसके बारे में इंफॉर्मेशन जो गेन करता है वो थ्रू देयर सेंस ऑर्गन्स के थ्रू और मोटर इन्फॉर्मेशन के थ्रू गेन करता है. ठीक है, वो हर चीज़ को आप देखोगे चाइल्ड्स में बहुत कॉमन एक्टिविटी है. अगर आप 2 ईयर्स के नीचे के चाइल्ड्स के साथ कभी इंटरेक्ट किए हो सो यू नो कि वो हर चीज़ों को मुँह में डालेगा. ठीक है, वो हर चीज़ को माउथ से ग्रेस्पिंग करेगा, हर चीज़ को पकड़ने की कोशिश करेगा बिकॉज दे वॉन्ट टू नो द वर्ल्ड, दे वॉन्ट टू नो द ऑब्जेक्ट. ठीक है, और उसका वो सेंस वो किस तरह से वो उसकी इन्फॉर्मेशन उसे किसके थ्रू मिलती है, थ्रू सेंस ऑर्गन्स, थ्रू मोटर एक्टिविटीज़. ठीक है, दिस इज नोन एज सेंसरी मोटर स्टेज बिकॉज जो आपका इन्फॉर्मेशन लेने का वे है, आप जिस तरह से थिंक कर रहे हो वो आपका सेंसेस के थ्रू और मोटर स्किल्स के थ्रू कर रहे हो. ओके, सो एक्सपीरियंस द वर्ल्ड थ्रू द इन्फेंस बेसिकली एक्सपीरियंस द वर्ल्ड थ्रू सेंसेस एंड इंटरेक्शन विद ऑब्जेक्ट्स. सो थ्रू लुकिंग, हियरिंग, टचिंग एंड माउथिंग एंड ग्रेस्पिंग. ठीक है, वो उसको देखेंगे, सुनेंगे, टच करेंगे, देन उसको माउथ में डालेंगे, उसको ग्रैस्प करेंगे, पकड़ेंगे. आप किसी अगर टॉय आप उनको दो तो वो उसी वे में उससे प्ले करेंगे. सो द न्यू बॉर्न लिव्स इन द प्रेजेंट. वॉट इज आउट ऑफ साइट इज आउट ऑफ माइंड. दिस इज अ कॉन्सेप्ट, आउट ऑफ साइट एंड आउट ऑफ माइंड, क्योंकि उनकी इमेज रिप्रेजेंटेशन जो हमारे ब्रेन में होता है वो उनमें नहीं होता है. ठीक है, अब अगर मैं कह रही हूँ एप्पल तो आप इमेजिन कर पा रहे हो द शेप, द कलर, द साइज, बट दे कैन नॉट इमेजिन बिकॉज उसका मेंटल रिप्रेजेंटेशन उस इमेज का उनके पास नहीं हो पाता है. यू से द ग्लास ऑफ वाटर, दे कैन नॉट इमेजिन वॉट इज द वाटर, वॉट इज द ग्लास. ठीक है, वो इमेजिन नहीं कर पाते क्योंकि मेंटल रिप्रेजेंटेशन जिस इमेज के थ्रू होता है वो उनमें एब्सेंट होती है एट द एज ऑफ इन्फेंसी. दैट्स वाई द फ्रेज इज हियर द आउट ऑफ माइंड आउट ऑफ साइट. तो उसके माइंड से अगर आप इन्फेंस के माइंड से कुछ उसके सामने से कुछ हटा लोगे तो दैट्स मीन वो ऑब्जेक्ट नहीं है. अगर जो चीज़ उसके सामने है बस वही अलाइव है, वही प्रेजेंट है जो उसके सामने नहीं है और आउट ऑफ साइट, दैट्स मीन नथिंग. उसकी मेमोरी नहीं होती उस टाइम पे और मेंटल रिप्रेजेंटेशन नहीं होता. दैट्स वाई द आउट ऑफ साइट इज आउट ऑफ माइंड, उसके माइंड में नहीं रहता. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू हाइड द टॉय इन फ्रंट ऑफ द चाइल्ड विथ विच द चाइल्ड हैज़ बीन प्लेइंग, द यंग इन्फेंट वुड रिएक्ट एज इट नथिंग हैज़ हैपन. ठीक है, अगर आप उसके सामने उसी टॉय से जिससे वो प्ले कर रहा है उसको हाइड कर देते हो तो ही और शी कैन नॉट बी एबल टू रिकॉग्नाइज दैट द टॉय इज हिडन. ओके, वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाते इन चीज़ों को. दैट इज ही और शी विल नॉट सर्च फॉर द टॉय. वो फिर दैट्स वाई बिकॉज दे डोंट नो, वो फॉरगेट कर जाते हैं, मेमोरी नहीं होती उनके टॉय के बारे में. दैट्स वाई उसे वो सर्च नहीं करते, मांगते नहीं है. वो ग्रेजुअली फिर बाद में डेवलप होता है. ओके, सो दैट child assumes that assume the toy does not exist. वो क्या assume करते हैं, the toy is not exist. जो सामने था तो वो था, वो नहीं है सामने, that's mean वो नहीं है. So not go beyond their immediate sensory experiences. That is lack of object permanence. The awareness that the object continue to exist when not perceived. So gradually by 8 months of age the child start pursuing the object partially covered in हर और हिज प्रीसेंस. ठीक है, सो 8 मंथ के बिफोर वो उनमें ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं होता, बट एट द एज ऑफ 8 मंथ दैट ग्रेजुअली द ऑब्जेक्ट परमानेंस इज डेवलप्ड. ऑब्जेक्ट परमानेंस दैट मीन ऑब्जेक्ट अलाइव है, वो प्रेजेंट है इन वर्ल्ड. ये कॉन्सेप्ट उनमें 8 मंथ के बाद धीरे धीरे ग्रेजुअली स्टार्ट होना शुरू होता है. बिफोर 8 मंथ द आउट ऑफ साइट द आउट ऑफ माइंड देयर इज नो एनी ऑब्जेक्ट. ये उनका कॉग्निटिव डेवलपमेंट का प्रोसेस है. सो द अवेयरनेस दैट द ऑब्जेक्ट कंटिन्यू टू एग्जिस्ट व्हेन नॉट परसीव. सो ग्रेजुअली बाय 8 मंथ ऑफ एज द चाइल्ड स्टार्ट परस्यूइंग द ऑब्जेक्ट पार्शियली कवर्ड इन हर और हिज प्रेजेंस. वो धीरे धीरे डिटेक्ट कर पाते हैं इन चीज़ों को. एंड द बेसिस ऑफ वर्बल कम्युनिकेशन सीम्स टू बी प्रेजेंट इन इन्फेंट्स. ठीक है, जो बेसिक आपकी कम्युनिकेशन के लिए वर्बल प्रोफिशियंसी है वो अवेलेबल होती है इन्फेंट्स में. एंड वोकलाइजेशंस बिगिन विद द इन्फेंट्स बैबलिंग समथिंग सम टाइम बिटवीन 3 to 6 months. बिटवीन द 3 to 6 month पीरियड द चाइल्ड स्टार्ट बैबलिंग द प्रोड्यूसिंग नॉइज साउंड्स. ठीक है, लाइक इस टाइप की जो साउंड्स वो प्रोड्यूस करते हैं, इससे उनका वोकलाइजेशन जो होता है वो स्टार्ट होता है और उनके ये वोकल कॉर्ड्स जो है ओपन होते हैं. दे स्टार्ट कम्युनिकेटिंग. द बैबलिंग इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ कम्युनिकेशन.
वोकलाइजिंग बिगिन होती है एट द एज ऑफ 6 to 3 to 6 month ऑफ एज. सो यू विल रीड अबाउट अर्ली लैंग्वेज डेवलपमेंट इन चैप्टर 8. ठीक है, लैंग्वेज डेवलपमेंट आप पढ़ोगे एंड ड्यू टू कोविड 19 आप नहीं पढ़ोगे बिकॉज द इट इज कॉन्सेप्ट इज इन अ चैप्टर 8. सो आपको चैप्टर 8 तो पढ़ना नहीं है, दैट्स वाई आप नहीं पढ़ोगे लैंग्वेज डेवलपमेंट. बट कभी थ्रू इंटरेस्ट अगर आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से चाइल्ड में लैंग्वेज स्टार्ट होती है डेवलप होना. सो दिस इज ऑल अबाउट द कॉग्निटिव डेवलपमेंट. सो अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे दिस स्टेज इज नोन एज द फर्स्ट स्टेज ऑफ जीन पियाजे विच इज नोन एज द सेंसरी मोटर स्टेज. सेंसरी मोटर स्टेज में क्या स्पेशल थिंग्स हैं, बेसिकली द आउट ऑफ साइट आउट ऑफ माइंड होता है बिफोर 8 month. देन द ऑब्जेक्ट परमानेंस, द मेजर थिंग इज ऑब्जेक्ट परमानेंस. एंड द इम्पॉर्टेंट थिंग्स ऑफ द थ्योरी इज दैट द इंडिविजुअल जो इंफॉर्मेशन गेन करता है, जो उसकी थिंकिंग रहती है, वो उसी अमाउंट में रहती है जितनी एक अडल्ट के रहता है. वो ज़्यादा और कम नहीं सोचता, बट द वे ही थिंक, द वे ही और शी कैन थिंक इज डिफरेंट फ्रॉम द अडल्टहुड. ठीक है, वो जिस वे में सोचता है, जिस तरह से उस चीज़ों को परसीव कर रहे हैं, जिस तरह से वो सोच रहे हैं, वो डिफरेंट होता है चाइल्डहुड टू अडल्टहुड. ठीक है, एंड ऑब्जेक्ट परमानेंस दैट मीन ऑब्जेक्ट अलाइव है, अगर हम उसे हाइड भी कर ले रहे हैं तो उसकी एक इमेज हमारा मेंटल रिप्रेजेंटेशन हो रहा है. ये स्टार्ट होता है फ्रॉम द आफ्टर 8 month ऑफ द एज. ठीक है, सो बेसिकली हम मानते हैं कि इन्फेंसी में ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं पाया जाता है. सो दिस इज ऑल अबाउट द कॉग्निटिव डेवलपमेंट इन इन्फेंसी. This is the Piaget's theory, Piaget's stage of cognitive development. Piaget's theory is known as cognitive development theory in childhood. Okay, there are 4 stages, the sensory motor stage, which is starting from the 0 to 2 year. This is also known as sensory motor stage because the child is able to understand their world by their senses and the motor skills. So infant explore the world by coordinating sensory experiences with physical actions. ठीक है, उसमें coordinate करता है, वो जो भी touch कर रहा है और जो उसको दिख रहा है उस चीज़ों को वो coordinate करता है, associate करता है और and इस basis पे वो world के बारे में information gain करता है, नई नई चीज़ों को समझ पाता है. This is the first stage. Now the pre-operational stage. Operations that means the mental functioning. ठीक है, द रीजनिंग, द मेमोराइजिंग, द प्रॉब्लम सॉल्विंग, द जजमेंट, ऑल द ऑपरेशंस जो माइंड लेवल पे होते हैं हमारे थिंकिंग में, जो चीज़ें होती हैं हमारे कॉग्निशन में, विच इज़ नोन एज ऑपरेशंस. एंड प्री ऑपरेशंस दैट मीन द ऑपरेशंस के पहले, मेंटल एफर्ट्स के पहले की जो चीज़ें हैं, दिस इज नोन एज प्री ऑपरेशनल. द एज ऑफ प्री ऑपरेशनल इज़ अ 2 to 7 year in children. एंड द सिम्बॉलिक थाट डेवलप्स. ठीक है, इस एज में क्या क्या डेवलपमेंट होता है कॉग्निटिवली, सिम्बॉलिक थाट डेवलप होता है. देन द ऑब्जेक्ट परमानेंस इज इस्टेब्लिश्ड. ठीक है, ऑब्जेक्ट परमानेंस इस्टेब्लिश हो जाता है. द चाइल्ड कैन नॉट कोऑर्डिनेट डिफरेंट फिजिकल एट्रीब्यूट्स ऑफ एन ऑब्जेक्ट. एक चीज़ यहाँ पे होती है कि जो चाइल्ड होता है वो डिफरेंट फिजिकल एट्रीब्यूट्स को नहीं समझ पाता है. ठीक है, प्री ऑपरेशनल स्टेज में द लेंथ, द डेप्थ एंड द यू कैन से द हाइट. ठीक है, द लेंथ, द डेप्थ एंड द हाइट, ये 3 aspects से किसी ऑब्जेक्ट को नहीं समझ पाते. ओनली 1 object पे वो फोकस करता है, किसी भी ऑब्जेक्ट के 1 part पे, 1 quality पे फोकस करता है चाइल्ड इन अ प्री ऑपरेशनल स्टेज. ठीक है, वो अगर हाइट परसीव करेगा तो उसको डेप्थ और लेंथ नहीं दिखेगी, अगर लेंथ परसीव करेगा तो वो डेप्थ और हाइट पे फोकस नहीं करेगा. ठीक है, किसी एक एस्पेक्ट्स पे ही फोकस कर पाता है इन दिस स्टेज. एंड ग्रेजुअली द कोऑर्डिनेशन स्टार्ट हो जाती है डिफरेंट फिजिकल एट्रीब्यूट्स की. ओके, दिस इज द 2 stages. नेक्स्ट 2 stages, थर्ड स्टेज इज कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज. यहाँ पे कंक्रीट थिंकिंग स्टार्ट होती है, लॉजिकल थिंकिंग. दिस स्टेज एज ग्रुप इज अ 7 to 11 year. दिस इज इसमें काफ़ी कॉग्निटिव डेवलपमेंट रैपिड स्पीड से होता है इन अ 7 to 11 year स्टेज. सो द चाइल्ड कैन रीजन लॉजिकली अबाउट कंक्रीट इवेंट्स एंड क्लासीफाई ऑब्जेक्ट्स इन टू डिफरेंट सेट्स एंड इज एबल टू परफॉर्म रिवर्सिबल मेंटल ऑपरेशंस ऑन रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑब्जेक्ट. ठीक है, बेसिकली यहाँ पे हमारा लॉजिकल थिंकिंग स्टार्ट होता है, कंक्रीट इवेंट्स जो हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन स्टार्ट हो जाती है. क्लासीफाई ऑब्जेक्ट्स इन टू डिफरेंट सेट्स, डिफरेंट सेट्स में से ऑब्जेक्ट्स को क्लासीफाई करने की एबिलिटी डेवलप होती है. परफॉर्म रिवर्सिबल, रिवर्सिबल जो कॉन्सेप्ट है वो आ जाता है.
देन द मेंटल ऑपरेशन ऑन रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑब्जेक्ट. मेंटल ऑपरेशन स्टार्ट हो जाते हैं, दैट्स वाई दिस नोन एज द कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेप. मेंटल रिप्रेजेंटेशन होने लगता है थॉट्स का. आप अगर कुछ प्रोड्यूस कर रहे हो तो कुछ लैंग्वेज के फॉर्म में बोल रहे हो तो उसका मेंटल रिप्रेजेंटेशन होने लगता है, तो वो चीज़ों को एब्स्ट्रैक्ट थिंग्स को भी अंडरस्टैंड कर पाते हैं. सो नेक्स्ट स्टेज इज फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज विच इज 11 to 15 ईयर. And this is the last stage, 11 to 15 year, or you can say the after 11 year age is known as formal operational stage. So the adolescents can apply logic more abstractly and hypothetical thinking develop. ठीक है, hypothetical thinking develop हो जाती है. The child is able to logical in a logical way of thinking, and abstract things are present here, and hypothetically thinking is also present here. So the cognitive function, the cognitive development is completely develop in a formal operational stage. यहाँ तक cognitive development complete हो जाता है किसी child का. ठीक है, so this is all about the Piaget's stage model, stages of cognitive development. So अभी हम जो infancy पढ़ रहे थे इसमें basically हमने sensory motor stage के बारे में पढ़ा. then as he gradually आगे के stages में हम कॉग्निटिव डेवलपमेंट के सेक्शन में पियाजेस की डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस को देखेंगे. वन थिंग इज हियर दैट द पियाजेस डेवलप द कॉग्निटिव डेवलपमेंट एंड द कोलबर्ग थ्योरी ऑफ द सोशल और द मॉरल डेवलपमेंट. ठीक है, तो हम जब भी सोशल मॉरल डेवलपमेंट पढ़ेंगे किसी डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस में तो वहाँ हमारी कोलबर्ग की बात होगी. जहाँ हम कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात करेंगे, इन्फेंसी, देन चाइल्डहुड, देन एडल्सेंस, प्यूबर्टी, तो वहाँ पे हम पियाजेस की थ्योरी को लेके उसके अकॉर्डिंग बात करेंगे कि किस तरह से डेवलपमेंट हो रहा है डिफरेंट स्टेजेस में. तो इस तरह से हम पहले दोनों तीनों थ्योरीज अंडरस्टैंड करेंगे. आफ्टर दैट हम जो आगे पढ़ते जा रहे हैं स्टेजेस वाइज उसमें इन सारी चीज़ों का आएगा, बहुत सारे टर्म्स आएंगे जो आपको अंडरस्टैंड करनी होगी अकॉर्डिंग टू थ्योरी. ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज वीडियो. द वी स्टार्ट फ्रॉम द इन्फेंसी. इन इन्फेंसी वी अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट एंड द सेंसरी मोटर डेवलपमेंट एंड द सो वी डन द इन्फेंसी स्टेज इन विच वी हैड अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट, देन द मोटर डेवलपमेंट, सेंसरी डेवलपमेंट एंड द कॉग्निटिव डेवलपमेंट. द रिमेनिंग पार्ट इज सोशो इमोशनल डेवलपमेंट विच वी कवर इन अ नेक्स्ट वीडियो. दिस इज ऑल अबाउट द इन्फेंसी. And in next video, we start the childhood. Okay, class. Thank you so much.